इसी पर घिस के सब्जी बना लेता हूँ। बूढ़ा अंकल देखो, मूली घिसने का ये मशीन होता है, पैर पे नहीं घिसा जाता। चलट भिखारी अंकल। अरे दादाजी क्या हुआ, तुम पैर पे मूली घिस रहे हो? मूली पैर पे तो नहीं घिसा जाता। कोई बात नहीं, मैं अपने दादाजी के लिए मूली घिसने वाला अच्छा सा यंत्र बना दूंगा। दोस्तों, मेरे दादाजी दादी जी को बहुत प्रेम करते हैं, लेकिन मेरी दादी जी की तबीयत खराब है, इसीलिए दादी को मूली के पराठे खाने हैं। मेरे दादाजी मूली के पराठे बनाने के लिए मूली घिस रहे थे, लेकिन उनके पास यंत्र नहीं था, लेकिन मैं लकड़ी से यंत्र बना देता हूँ। दोस्तों देखो, मेरा यंत्र बन के रेडी, मैं अपने दादाजी को देता हूँ। दादाजी, ये यंत्र से तुम मूली को घिस लो और दादी के लिए पराठे बनाओ। अरे वाह बेटा, ये बहुत अच्छा है। दोस्तों लाइक सब्सक्राइब कर दो।